जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक आम मगर अहम दवा के बारे में जिसका नाम सैडल सिरप है। ये सिरप मुख्तलिफ़ बीमारियों में इस्तेमाल होता है, जैसे कि नज़ला, ज़ुकाम, छींके, आँखों से पानी का आना, जल्द की एलर्जी और ख़ारिश और हैविस जो है एलर्जी रैशेज़ वगैरह जो होते हैं उसके लिए इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ये एक एंटी हिस्टामिन दवा है जिसका कीमियाई नाम सिट्राज़िन डाइहाइड्रोक्लोराइड है, जो एलर्जी पैदा करने वाले हिस्टामिन को ब्लॉक करती है, जिससे अलामत में कमी आती है। साइड इफ़ेक्ट्स जो है इसका नींद आना, ये चक्कर आना, सुस्ती वगैरह, सर दर्द, कभी कभार पेट ख़राब होने की सूरत में आप डॉक्टर से रजू करें। दवा बच्चे और बड़े दोनों इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन डॉक्टर के मशवरे के बगैर हरगिज़ इस्तेमाल ना करें। आपको मेरी वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। शुक्रिया।